reproduction in lower and higher plants. And we have seen what is reproduction, the two methods of reproduction, sexual reproduction, asexual reproduction, and asexual reproduction is the type of reproduction where there is no fusion of gametes. Though gametes, male or female gamete fuse nahi hote. Without the fusion of gametes, the reproduction occurs, that is asexual reproduction. It is uniparental, means single parent can also give rise to produce the new individual like itself. Asexual reproduction में हमें variations नहीं मिलते, जो भी offspring होता है वो, that offspring is genetically, morphologically similar to the parent cell, mother cell itself. हमें किसी भी type के variations नहीं मिलते asexual reproduction में. The individual is all alike, like the parent. From which it is formed. Okay, so yes, so we have covered this part. Then the organisms formed due to asexual reproduction are known as clones. Why they are known as clones? Because they are exactly all alike, identical to their parent cell, to the parent cell. They are same like the parent cell. Then we studied the modes like fragmentation in Spirogyra, then budding in yeast, spore formation in Chlamydomonas, that is what type of spores, zoospores in Chlamydomonas. And apart from this, there is binary fission seen in amoeba and paramecium, whereas conidia formation in fungus like Penicillium and gemmule formation in sponges. Gemmules kya hote hai? Last lecture mein bataya tha, kya aapne note down kiya hai? आप जब लेक्चर करते हैं अटेंड कोई भी सब्जेक्ट, किसी भी सब्जेक्ट का, मैथ्स के लिए आप नोटबुक ओपन करते हो, उसमें सम सॉल्व करते हैं, तो वैसे ही हर एक सब्जेक्ट के लिए आपको नोटबुक आपके सामने रखना है, मेंटेन वन नोटबुक, उसी में आपको होमवर्क करना है. एंड जो भी यहाँ पे बताया जाता है मीनिंग्स टर्म्स के, वो आपको नोट डाउन करने हैं, क्योंकि बाद में आप जब पढ़ेंगे तो आपको वापस आप भूल जाने वाले ये टर्म का मतलब क्या है. तो जब लेक्चर में बताया जाता है तब आपको लिख लेना है जल्दी से. व्हाट इज अ जेम्यूल? इट इज इंटरनल बर्ड, बॉडी के अंदर फॉर्म होता है बर्ड, इंटरनल बर्ड. जैसे ईस्ट में एक्सटर्नली बर्ड फॉर्म होते हैं, वैसे जेम्यूल्स क्या होते हैं, स्पॉन्जेस की बॉडी में इंटरनली बर्ड फॉर्मेशन अकर्स, विच इज नोन एज अ जेम्यूल. आई बात समझ में? ओके, तो जब भी आप पढ़ते हैं तो आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए कि आप क्या पढ़ रहे हैं, हर एक टर्म का मतलब क्या है. इफ यू डोंट नो द मीनिंग देन हाउ कैन यू लर्न. ओके, देन वी स्टडीड वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन. वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन प्लांट्स में दो तरीके से होता है, नेचुरल एंड आर्टिफिशियल. Natural vegetative propagation, it takes place with the plant parts like root, stem, leaf, whereas vegetative, artificial vegetative propagation by cutting, grafting. Grafting mein type hai aur ek bud grafting. And then we study tissue culture. Tissue culture bhi ek technique hai jo hum detail mein aage jaake padhne wale hai. Next, we started with sexual reproduction. Sexual reproduction occurs in plants. Plants may sexual reproduction, the site for sexual reproduction is the flower. Flower may gametes hote hai, male gametes and female gametes, and waha pe sexual reproduction ki process hoti hai. Theek hai? Now overall, if we look at the process of sexual reproduction in plants, we can divide the complete process into three stages: pre-fertilization, fertilization, and post-fertilization. Now, what do you understand by pre-fertilization? Pre-fertilization का मतलब होता है fertilization की process होने से पहले. Fertilization जब actually fertilization होगा, and fertilization के बाद यानी post-fertilization. So see here, now the male reproductive whorl of flower is called androecium. Now we are going to study in detail about every whorl of the flower.
The male reproductive wall is known as the androecium. Individual member of androecium is called stamen. हर एक इंडिविजुअल मेंबर जो है एंड्रोशियम का उसे हम स्टैमेन बोलते हैं. स्टैमेन कंसिस्ट ऑफ फिलामेंट, एंथन एंड कनेक्टिव. अब बेसिकली आपको दो पार्ट याद रखने, फिलामेंट यानी जो स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर होता है और ऊपर उसके ऊपर होता है एंथर जिसके अंदर पोलन ग्रेन्स फॉर्म होते हैं. तो एंथर और फिलामेंट को कनेक्ट करने वाला एक छोटा सा पार्ट होता है जिसे हम बोलते हैं कनेक्टिव. कनेक्टिव कनेक्ट द एंथर विद द फिलामेंट. ओके, सो ओवरऑल रिमेंबर थ्री पार्ट्स ऑफ अ स्टैमेन. क्या है स्टैमेन? स्टैमेन इज इंडिविजुअल मेंबर ऑफ एंड्रोशियम. ओके, देन नेक्स्ट इज स्ट्रक्चर ऑफ एंथर. एंथर का स्ट्रक्चर कैसे होता है वो हम अब डिटेल में पढ़ेंगे. व्हाट इज एंथर? उस दिन आपने लिखा था, लेबलिंग हमने किया था, सी दिस इज एंथर. ये फ्लावर्स में हर एक फ्लावर में होता है, जो बाइसेक्सुअल फ्लावर है उसमें आपको एंथर्स मिलते हैं. सो एंथर को अगर हम इंटरनली उसका सेक्शन लेके माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो हमें क्या नजर आएगा? इस एंथर का ये ऐसा स्ट्रक्चर होगा, इंटरनल स्ट्रक्चर विच वी कॉल एज TS, ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ एंथर. यानी एंथर को जब हम डिहाई ओपन करेंगे, उसका सेक्शन लेंगे, डिसेक्शन करेंगे, माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो हमें ऐसा कुछ स्ट्रक्चर नजर आता है. तो अभी हम इसी स्ट्रक्चर को डिटेल में पढ़ेंगे. ये स्ट्रक्चर पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम में, आपको डायग्राम पूछी जाएगी और लेबलिंग्स आपको लिखने होंगे, या फिर आपको क्वेश्चन आएगा डिस्क्राइब द स्ट्रक्चर ऑफ एंथर, TS ऑफ एंथर. ओके, तो ये इंपॉर्टेंट चीज है जो हम पढ़ रहे हैं अभी. स्ट्रक्चर ऑफ एंथर, an immature stage of anther is represented by group of parenchymatous tissue surrounded by single layered epidermis. Anther is generally dithecous, having two lobes and tetrasporangiate. तो सबसे पहली बात आपको याद क्या रखनी है, ये जो TS of anther आप पढ़ रहे हैं, यहाँ पे ये जो anther है, कितने आपको chambers नजर आ रहे हैं? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. इसीलिए इसे हम बोलेंगे tetrasporangiate. What you will call? Tetrasporangiate anther and dithecous. Dithecous yani do lobes hai. This is one lobe, this is second lobe. Okay, the anther is dithecous having two lobes and it is tetrasporangiate having four microsporangia. Microsporangium yani pollen sacs. Aage hum padhenge ye terms. Each monothecous anther contains two पोलन सैक्स. हर एक मोनोथिकस एंथर में टू पोलन सैक्स होती है. दिखाई दे रही है आपको, यहाँ पे दो सैक्स है, यहाँ पे दो सैक्स है. दिस इज कॉल्ड पोलन सैक. ओके, और पोलन चेम्बर. इन डायथिकस एंथर फोर पोलन सैक्स आर प्रेजेंट, देयरफॉर इट इज टेट्रास्पोनेंजिएट. तो ये अभी डायथिकस एंथर है, तो इसमें कितने पोलन सैक्स होंगे? फोर. इसीलिए हम इसे बोलते हैं टेट्रास्पोनेंजिएट. The heterogeneity arises when some hypodermal cells get transformed into archisporial cells. Okay, so अब हम क्या पढ़ेंगे anther के बारे में, इसके wall layers. We are going to study about the wall layers. Anther wall, anther wall के ये कुछ layers हैं, हम पढ़ेंगे from outermost layer to innermost layer. So, सबसे बाहर आउटर मोस्ट लेयर होता है एपिडर्मिस. व्हाट इज प्रेजेंट? अ सिंगल लेयर एपिडर्मिस इज प्रेजेंट विच इज मेड अप ऑफ पैरेन्काइमेटस सेल्स. ओके, और वी कॉल इट एज एपिडर्मल सेल्स. सिंपली एपिडर्मिस लेयर के सेल्स एपिडर्मल सेल्स. सिंगल लेयर है आपको नजर आ रहा है और ये आपको ड्रॉ करना होता है डायग्राम. ओके, तो ये सिंगल लेयर है पहला वाला जिसे हम बोलेंगे एपिडर्मिस. So TS of anther, the archisporial cell divides into an inner sporogenous cell and outer primary parietal cell. Sporogenous cell forms sporogenous tissue. Each cell of sporogenous tissue is capable of giving rise to microtubules. अब आप बोलेंगे ये क्या चीज है archisporial cell. So see, ये है developmental part. यानी ये जो anther wall layers या फिr ये micro spores या पोलन सैक्स कैसे डेवलप होते हैं, तो वो डेवलपमेंटल प्रोसेस गिवन है. ये आपको कोई एग्जाम में नहीं पूछता डेवलपमेंटल स्टेज, बट यू शुड नो इट. सबसे पहले आर्चिस्पोरियल सेल
नाम का एक सेल होता है, आर्ची स्पोरियल सेल, डिवाइड्स इनटू एन इनर स्पोरोजिनस सेल एंड आउटर प्राइमरी पराइटल सेल. सो जस्ट रिमेम्बर, आपने सेल डिविजन पढ़ा है, तो अगर कोई सेल डिवाइड होता है सिंपली बाय माइटोसिस, इट विल गिव राइज टू प्रोड्यूस टू न्यू सेल्स. सो व्हेन आर्ची स्पोरियल सेल डिवाइड्स, इट फॉर्म्स एन इनर स्पोरोजिनस सेल एंड एन आउटर पराइटल सेल. ईच सेल ऑफ स्पोरोजिनस फॉर्म्स स्पोरोजिनस टिश्यू. हर एक स्पोरोजिनस सेल से स्पोरोजिनस टिश्यू बनती है. ईच सेल ऑफ स्पोरोजिनस टिश्यू इज कैपेबल ऑफ गिविंग राइज टू माइक्रोस्पोर टेट्राड. और हर एक स्पोरोजिनस टिश्यू से माइक्रोस्पोर टेट्राड बनता है. पार्शियल सेल अंडरगो, सॉरी पराइटल सेल अंडरगोज डिविजन्स टू फॉर्म एंथर वॉल लेयर्स. द वॉल ऑफ मैच्योर एंथर कंसिस्ट ऑफ फोर लेयर्स. तो अगर आप मैच्योर एंथर देखते हैं तो उसके फोर लेयर्स होते हैं. तो क्या अभी हमने देखा कि सबसे पहले एंथर बनने से पहले एक सेल होती है जिसका नेम है आर्ची स्पोरियल सेल. आर्ची स्पोरियल सेल जब डिवाइड होती है तो दो लेयर्स बनते हैं. इनर लेयर इज कॉल्ड स्पोरोजिनस सेल एंड आउटर पराइटल सेल्स. अब ये जो स्पोरोजिनस सेल्स होते हैं इनसे बनता है स्पोरोजिनस टिश्यू. आपको नजर आ रहा है यहाँ पे स्पोरोजिनस टिश्यू. एंड दिस स्पोरोजिनस टिश्यू फर्दर गिव राइज टू पोलन ग्रेन्स. ओके, वेयर एज जो आउटर लेयर था पराइटल लेयर, इससे बनते हैं एंथर की वॉल. क्या बनता है इससे? एंथर की वॉल बनती है. अब हम पढ़ेंगे डिटेल में कि एंथर के कितने वॉल लेयर्स होते हैं. तो सबसे आउटर मोस्ट एपिडर्मिस. द वॉल ऑफ मैच्योर एंथर कंसिस्ट ऑफ फोर लेयर्स. टोटल फोर लेयर्स होते हैं. एपिडर्मिस इज द आउटर मोस्ट प्रोटेक्टिव लेयर मेड अप ऑफ फ्लैटेंड सेल्स, टैब्यूलर और फ्लैटेंड सेल्स. तो सबसे आउटर मोस्ट जो लेयर है इसे दैट इज एपिडर्मिस एंड इट इज मेड अप ऑफ फ्लैट सेल्स. नेक्स्ट एंडोथीशियम इज सब एपिडर्मल लेयर मेड अप ऑफ रेडियली इलॉन्गेटेड सेल्स विद फाइब्रस थिकनिंग्स. ओके, सेकेंड वॉल लेयर है एंडोथीशियम. नजर आ रहा है सभी को? एंडोथीशियम जस्ट बिलो द एपिडर्मिस एंडोथीशियम इज प्रेजेंट. एंडोथीशियम इज अ लेयर ऑफ सेल्स एंड द सेल्स ऑफ एंडोथीशियम दे शो कैरेक्टरिस्टिक डिपोजिशन ऑफ अ सब्सटेंस नोन एज कैलोज. CALLOSE. एंडोथीशियम ये जो वॉल लेयर होती है इसमें कैरेक्टरिस्टिक डिपोजिशन होता है, फाइब्रस थिकनिंग होती है कैलोज नेम के सब्सटेंस की. ओके, सो एंडोथीशियम इज प्रेजेंट बिलो द एपिडर्मिस एंड इट इज मेड अप ऑफ इलोंगेटेड सेल्स विच शो फाइब्रस थिकनिंग ऑफ कैलोज. Inner to endothelium is the middle layer made up of a thin wall cell 1 to 2 layered which may disintegrate in mature anther. Endothelium ke andar inner to endothelium is the layer called middle layer which is made up of thin walled cells 1 to 2 layered. 1 to 2 layer thin layer cells hote hain jise hum bolte hain middle layers. एंडोथीशियम के बाद जो थर्ड लेयर होती है इसके सेल्स थ्री लेयर्स में डिवाइडेड होते हैं. 1, 2, 3 थ्री लेयर्स होते हैं दैट इज मिडिल लेयर्स, नोन एज द मिडिल लेयर्स. टपेडम इज द इनर मोस्ट न्यूट्रिटिव लेयर ऑफ एंथर वॉल. इट इमीजिएटली एनक्लोजेस द स्पोरोजिनस टिश्यू दैट इज द माइक्रोस्पोर मदर सेल्स. और सबसे अंदर फोर्थ इनर मोस्ट लेयर है जहां पे आपको नजर आ रहा है टपेडम. टपेटम इज द इनर मोस्ट लेयर एंड इसके अंदर होता है स्पोरोजिनस टिश्यू विच इज नथिंग बट द माइक्रोस्पोर मदर सेल. स्पोरोजिनस टिश्यू यानी माइक्रोस्पोर मदर सेल. ओके, सो कौन से फोर लेयर्स होते हैं सभी बताएंगे मुझे चैट बॉक्स में. कौन से फोर वॉल एंथर वॉल के लेयर्स होते हैं? सबसे आउटर मोस्ट एपिडर्मिस, फिर सेकेंड है एंडोथीशियम, फिर थर्ड है मिडिल लेयर्स एंड फोर्थ एंथर वॉल लेयर इज दी टपेटम. टपेटम इज इट इज न्यूट्रिटिव इन फंक्शन, यानी यहाँ पे अंदर जो भी पोलन ग्रेन्स फॉर्म होते हैं पोलन ग्रेन्स को नरिशमेंट प्रोवाइड करता है ये लेयर टपेटम. समझ में आया सभी को?
क्या आप बता सकते हैं व्हाट आर द फोर वॉल लेयर्स ऑफ एंथर? क्या ये इतना डिफिकल्ट है जितना आपको पहले लगा होगा? यू जस्ट नीड टू रिमेम्बर द सीक्वेंस. सबसे बाहर आउटर मोस्ट एपिडर्मिस, देन एंडोथीशियम, देन मिडिल लेयर्स एंड द फोर्थ वन टपेटम. एंड इनसाइड टू टपेटम व्हाट इज प्रेजेंट? दिस फोरोजिनस टिश्यू व्हिच इज नथिंग बट माइक्रोस्पोर मदर सेल which is going to produce pollen grains. Okay, so see here, next, microsporogenesis. Microsporogenesis, genesis यानी formation, microspores यानी pollen grains. So each microspore mother cell divides meiotically to form tetrad of haploid microspores. This process is known as microsporogenesis. So microsporogenesis क्या है? The process of formation of pollen grains. Pollen grains यानी microspores. ठीक है, अभी तक आपको क्या पता था? Pollen grains. आज आपने एक नई term study की है. कौन सी term? Microspores. Now, what is microspore mother cell? ये जो sporogenous tissue है, this is only microspore mother cell. It will undergo which type of division? Meiosis. अभी आपने meiosis पढ़ा है 11th में. जब meiotic division होता है, तो एक cell से कितने cells बनते हैं? How many daughter cells? Four daughter cells. One cell, when it divides by meiosis, meiosis one, meiosis two. तो एंड में हमें टोटल चार डॉटर सेल्स मिलती है. सो हेंस व्हेन ईच माइक्रोस्पोर मदर सेल डिवाइड्स बाय मियोसिस इट प्रोड्यूसेस टेट्राड यानी फोर हैप्लोइड माइक्रोस्पोर्स मींस पोलन ग्रेन्स. यानी ये जो टपेटम है इसके अंदर यहाँ पे कितने पोलन ग्रेन्स बनेंगे? टेट्राड, फोर माइक्रोस्पोर means four pollen grains. Okay, is this clear to you? आपको समझ में आया? What is microsporogenesis? What are microspores? And what is microsporangium? Sporangium यानी pollen sac, pollen chamber, जिसके अंदर microsporogenesis यानी pollen grains form होते हैं. The process of formation of pollen grains. Is this clear, everyone? Please give me reply. Clear everyone? Any doubts? If doubts, you can ask. Now you will say how to draw this diagram. काफी easy है diagram draw करना. सबसे पहले आप epidermis का layer draw करेंगे. उसके बाद फिर आप ये elongated cell second layer दिखाएंगे endothelium. और फिर उसके बाद और दो layers दिखाएंगे किसके? Middle layers के. And then inner to it you have to draw just four circles. फोर सर्कल्स आपको ड्रॉ करने हैं, उसके अंदर ऐसे इलॉन्गेटेड सेल्स दिखाने हैं. ओके, और ये बाकी सारा यहाँ पे सेल्स ही ड्रॉ करने हैं सिंपली. तो सबसे पहले आप आउटलाइन बनाएंगे डायग्राम की, और उसके बाद फिर अंदर का जो भी सारा ये सेल्स है ये ड्रॉ करेंगे. इज दिस क्लियर टू यू? नाउ वन मोर थिंग आई वॉन्ट टू टेल यू दैट जब एंथर मैच्योर होता है और डिहाइस होता है. व्हाट इज, यहाँ पे देखो दिखाया है डिहाइस्ड एंथर. डिहाइस्ड का मतलब क्या है? जब एंथर मैच्योर होता है एंथर वॉल ब्रेक होती है. यानी ये जो मिडिल लेयर्स है, क्या आपको नजर आ रहा है? दो पोलन सैक्स के बीच में ये मिडिल लेयर जो है वो डिसइंटीग्रेट हो जाती है. एंड टू पोलन चेम्बर्स दे मर्ज विद ईच अदर. देखो यहाँ पे, यहाँ क्या हो गया है कि ये जो दो अलग अलग थे पोलन चेम्बर्स ये दोनों फ्यूज हो चुके हैं.
फ्यूज हो चुके हैं, मर्ज हो चुके हैं, एंड द वॉल लेयर हैज ब्रोकन डाउन, डिसइंटीग्रेटेड टू लिबरेट आउट पोलन ग्रेन्स, टू गिव आउट द पोलन ग्रेन्स. देखिए आपने प्लांट्स के, फ्लावर्स के पोलन ग्रेन्स काफी माइन्यूट स्ट्रक्चर्स होते हैं. हिबिस्कस में आपने देखे होंगे येलो कलर के डस्ट की तरह होते, येलो डस्ट. सो व्हेन द एंथर मैच्योर्स इट्स वॉल लेयर्स डिसइंटीग्रेट एंड द पोलन ग्रेन्स दे डिहाइस्ड आउट, दे आर रिलीज्ड आउट. आया समझ में ये डिहाइस्ड एंथर? यस यस गर्ल्स एंड बॉयज. आदित्य पाटिल, आदित्य हिरे, एकता, साक्षी, श्रद्धा, तन्वी, ऋतु, योगिता, सभी को मैं पूछ रही हूँ आपको समझ में आया ये एंथर, टीएस ऑफ एंथर एंड डिहाइस्ड एंथर. फिर हमने एंथर के वॉल्स पढ़े. अगर आपको क्वेश्चन आता है डिस्क्राइब टीएस ऑफ एंथर, तो सबसे पहले आप डायग्राम ड्रॉ करेंगे और डायग्राम को देख के बस आपको आंसर लिखना है, दैट्स इट. ओके, नेक्स्ट इज स्ट्रक्चर ऑफ माइक्रोस्पोर. माइक्रोस्पोर यानी पोलन ग्रेन. लिख लो अपनी नोटबुक में, जो आपके सामने नोटबुक है रखी होगी उसमें लिख लो. माइक्रोस्पोर मीन्स पोलन ग्रेन्स. तो पोलन ग्रेन का स्ट्रक्चर कैसे होता है अभी वो हम समझते हैं. टिपिकल पोलन ग्रेन इज नॉन मोटाइल हैप्लॉइड यूनिसेल्यूलर बॉडी विद सिंगल न्यूक्लियस. पोलन ग्रेन कैसा होता है? नॉन मोटाइल होता है, यानी अपने आप वो चल नहीं सकता. इट इज नॉन मोटाइल. हैप्लॉइड, हैप्लॉइड मीन्स इट कंटेन्स हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स. यूनिसेल्यूलर बॉडी, सिंगल सेल होता है पोलन ग्रेन विद अ सिंगल न्यूक्लियस. पोलन ग्रेन में एक न्यूक्लियस होता है जिसमें हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम, हैप्लॉइड क्रोमोसोम्स होते हैं, और पोलन ग्रेन नॉन मोटाइल होता है. इट इज सराउंडेड बाय अ टू लेयर्ड वॉल कॉल्ड स्पोरोडर्म. अब हर एक पोलन ग्रेन दो टू लेयर्ड वॉल से सराउंडेड होता है और जिस वॉल को बोला जाता है स्पोरोडर्म. द आउटर लेयर एक्साइन इज थिक एंड मेड अप ऑफ कॉम्प्लेक्स नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस कॉल्ड स्पोरोपोलेनिन. अब ये जो स्पोरोडर्म है इसकी जो आउटर लेयर होती है जिसे बोला जाता है एक्साइन, जो कि थिक लेयर होती है, नॉन बायोडिग्रेडेबल यानी इजीली वो ब्रेक डाउन नहीं होती, बिकॉज इट इज मेड अप ऑफ अ सब्सटेंस कॉल्ड स्पोरोपोलेनिन. रिमेंबर ये जो मैं आपको बता रही हूँ हाईलाइट करके, ये काफी इंपॉर्टेंट चीजें है. पोलन ग्रेन्स दे डोंट अंडरगो डीकम्पोजिशन बाय बिकॉज दे आर मेड अप ऑफ आउटर लेयर, हार्ड टफ थिक लेयर नोन एज एक्साइन, विच इज मेड अप ऑफ अ केमिकल नोन एज स्पोरोपोलेनिन. इट मे बी स्मूथ और विद अ स्कल्पचर्ड पैटर्न कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द स्पीशीज. ओके, अब ये जो आउटर लेयर होती है वो एक तो स्मूथ यानी देर विल बी नो स्पाइन्स, और समटाइम्स इट इज स्कल्पचर्ड. स्कल्पचर्ड मीन्स द आउटर एक्साइन माइट शो स्पाइनी स्ट्रक्चर्स. ओके, इट इज रेजिस्टेंट टू केमिकल्स. At some places, exine is very thin, showing thin areas known as germ pores. They are meant for the growth of emerging pollen tube during germination of pollen grains. The inner wall layer is intine, consists of cellulose and pectin. तो क्या हमने पढ़ा कि pollen grain कैसा होता है? Non-motile structure होता है, single nucleus होता है, haploid होता है. Pollen grain is surrounded by two layers, outermost exine, which is made up of sporopollenin, and innermost intine, which is made up of cellulose and pectin. Intine, innermost wall, innermost protective layer of pollen grain, made up of cellulose and pectin. Now I'll show you the diagram. See here, ये है आपका pollen grain, plants का pollen grain, और ये इसके layers है. कौन से? तो सबसे बाहर आपको नजर आ रहा है exine. Can you see your exine? See, observe this A diagram. Exine. Exine के अंदर वाला जो layer है इसे बोला जाता है intile. फिर आप बोलेंगे कि exine पूरा continuous layer नहीं है, बीच बीच में gaps है. So these gaps are known as germ pore. क्या बोला जाता है इसे? Germ pore.
these gaps, minute openings known as germ pores. Okay, then dekho ek hi nucleus hai, one nucleus, cytoplasm is present. Okay, so this is a structure of pollen grain. Outer wall exine, inner wall intine, and the exine shows presence of germ pores through which pollen tube is formed. Can you see? तो ये आप बोलेंगे ये क्या चीज है, तो ये हम आगे पढ़ेंगे. ओके, सो अभी फिलहाल के लिए आपको समझ में आया व्हाट इज स्ट्रक्चर ऑफ माइक्रोस्पोर, हाउ इज द स्ट्रक्चर ऑफ पोलन ग्रेन्स. लेट मी नो इन द चैट बॉक्स आपको समझ में आ रहा है स्ट्रक्चर ऑफ पोलन ग्रेन. सबसे पहले हमने देखा एंथर वॉल लेयर्स, टीएस ऑफ एंथर, एंड देन वी स्टडीड पोलन ग्रेन स्ट्रक्चर. Clear to all? Yes. Any doubts? Okay, fine. Now let's move ahead. Next structure kya hai? Development of male gametophyte. Next thing is डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट, यानी मेल गैमेट कैसे बनता है प्लांट्स में. पोलन ग्रेन इज गोइंग टू फॉर्म द मेल गैमेट, सो पोलन ग्रेन इज कैन बी ऑल्सो कॉल्ड एज मेल गैमेटोफाइट. हियर पोलन ग्रेन मार्क्स द बिगिनिंग ऑफ मेल गैमेटोफाइट, यानी प्लांट्स में मेल गैमेटोफाइट कौन सा स्ट्रक्चर होता है, पोलन ग्रेन, विच इज गोइंग टू फॉर्म द मेल गैमेट्स. It undergoes first mitotic division to produce bigger naked vegetative cell and small thin walled generative cell. So, सबसे पहले ये जो pollen grains है, they undergo what type of division? Mitotic division. And what it produces? A bigger naked vegetative cell and a small generative cell. देखो अभी आपको ये डायग्राम ऑब्जर्व करने हैं, बी वाला डायग्राम. तो जब मेल गैमेट्स फॉर्म होते हैं, यानी डेवलपमेंट प्रोसेस में कैसी होती है डेवलपमेंट, पोलन ग्रेन तो आपको पता है बेसी में पोलन ग्रेन में ये न्यूक्लियस जो है वो डिवाइड होगा. ओके, टू फॉर्म टू टाइप ऑफ सेल्स, वन बिगर वन वेजिटेटिव सेल, स्मॉलर वन जनरेटिव सेल. The vegetative cell, it is rich in food, as you can see, it is big, larger in size, having irregular nucleus, or इसमें इसका nucleus है. Whereas the generative cell floats in the cytoplasm of vegetative cell. You can observe, generative cell is floating in the cytoplasm of vegetative cell. आपको समझ में आ रहा है क्या बताया अभी? When there is development of male gametophyte, the pollen grains cytoplasm divides into two cells, one bigger vegetative cell and the smaller is the generative cell. Okay, so two cells bane and each of these cells having their own nucleus also, vegetative nucleus which is also known as tube nucleus and generative nucleus. Next, what happens? The second mitotic division is concerned with generative cell only and gives rise to two non-motile male gametes. The mitotic division of generative cell takes place either in pollen grain or in the pollen tube. The pollen grains are shed from the anther at this two-celled stage in most of the angiosperms. Now, ये यहाँ पे first mitosis हुआ, दो cells बने, one vegetative, one generative. Now, again there is second time mitosis division occurs. माइटोसिस अकर्स इन द जनरेटिव सेल्स. ये जो जनरेटिव सेल है, अगर इसमें माइटोसिस होता है तो ये दो सेल्स में वापस डिवाइड होगा. सो सी योर ओनली द जनरेटिव सेल इज डिवाइडिंग टू फॉर्म टू मेल गैमेट्स. इसी को हम बोलते हैं मेल गैमेट्स, यानी अभी प्लांट में मेल गैमेट्स बन गए हैं और ये मेल गैमेट्स जो है वो पोलन ग्रेन मेच्योर होने के बाद, जर्मिनेट होने के बाद, ये ऐसी पोलन ट्यूब बनती है. क्या बनता है? पोलन ट्यूब इज फॉर्म फ्रॉम द इंटाइन. इंटाइन ऑफ द पोलन ग्रेन जर्मिनेट्स टू फॉर्म पोलन ट्यूब
and all the contents in the pollen grain they move down in this pollen tube. So pollen tube mein kya kya hai? Two male gametes and tube nucleus means this vegetative nucleus and the cytoplasm and the cytoplasm. Okay, so this is how the male gametophyte development takes place in plants, in angiosperms. Okay, this is how two male gametes are formed. Agar sexual reproduction hona hai to sabse zaruri hote hai gametes, male gamete and female gamete. तो आपको आज समझ में आया, पता चला कि मेल गैमेट्स कैसे फॉर्म होते हैं प्लांट्स में. ओके, इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल स्टडी अबाउट हाउ द फीमेल गैमेट मींस द एग इज फॉर्म्ड, हाउ एग इज फॉर्म्ड. आज जो भी पढ़ा क्या सभी को समझ में आया? व्हाट थिंग्स वी स्टडीड? स्ट्रक्चर ऑफ एंथर, एंथर वॉल लेयर्स, देन वी स्टडीड स्ट्रक्चर ऑफ पोलन ग्रेन and the development of male gametophyte, development of male gametophyte, how the two male gametes are formed. Is this clear? This part is clear to you? The pollen grain undergoes first mitotic division to produce two cells, one bigger vegetative cell and smaller generative cell. Then again it undergoes second mitosis division in the generative cell. So the generative cell divides into two nucleus known as the male gamete, two cells known as the male gametes. Is this clear to you all? So these are the two male gametes which are non-motile. They can't move on their own and they are haploid, means they contain half number of chromosomes. Always remember, gametes hamesha haploid hote hai. Gametes ke paas hamesha half number of chromosomes hote hai. Clear to all? What all taught today? So what will be your homework? Homework kya karenge aap? Describe the structure of anther. Describe the TS of anther. Yani aap ye diagram draw karenge aur isse apne own language mein describe karenge. In your own words. Not in language, in your own words. You read this first and try to describe it. Second question. Development of male gametophyte. Explain the development of male gametophyte. तो आप ये diagrams draw करेंगे A B C D E F. If you draw this six diagrams, सबसे important बात आपको याद रखनी है कि bio में अगर आप diagrams अच्छी तरीके से draw कर सकते हैं तो by looking at the diagram you can write down the answer. एक्सप्लेन कर सकते हैं आप डायग्राम्स को. अगर आप डायग्राम्स अच्छी तरीके से ड्रॉ करना जानते हैं, लेबलिंग्स आपको पता है तो. समझ में आए? दो क्वेश्चंस दिए होमवर्क के लिए, टीएस ऑफ एंथर एंड डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट. क्लियर टू ऑल? एनी डाउट्स? और नेक्स्ट लेक्चर से पहले आपको रिविजन करना है. यू नीड टू रिवाइज. जो कुछ हमने आज पढ़ा है लिख लो नोटबुक में. यू हैव टू रिवाइज. ओके, सो विल स्टॉप टुडे. यस, ओके, बाय एवरीवन.